तो उसके हिमालय इलाकों में 5.9 तीव्रता का भूकंप आया। आधी धरती भारत ही कांप उठी। तो वहीं इससे पहले 2 बार नेपाल में और 1 बार पाकिस्तान में भूकंप आया। ये भूकंप लगातार आ रहे हैं क्योंकि टेक्टोनिक प्लेट लगातार यूरेशियन और तिब्बत प्लेट को दबा रही है और इस वजह से ये आपदा लगातार आ रही है। वैसे भूकंप को देखते हुए कहा जाए तो कितना खतरनाक हो सकता है, तो इसके लिए इसे जोन में बांटा गया है। पहले जोन में कोई खतरा नहीं, तो वहीं 5वें जोन में सबसे ज्यादा खतरा होता है। 5वें जोन में शामिल होने वाले राज्यों के नाम है जम्मू कश्मीर का हिस्सा यानी कश्मीर घाटी, हिमाचल प्रदेश का पश्चिमी हिस्सा, उत्तराखंड का पूर्वी हिस्सा, गुजरात में कच्छ का रण और उत्तरी बिहार का हिस्सा। भारत के सभी पूर्वोत्तर राज्य, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह भी आते हैं। नमस्कार।